सरकार कहती है कि जॉब क्रिएशन ऐतिहासिक स्तर छू रहा है, अनएम्प्लॉयमेंट लेकिन नंबर वन इशू है, क्या इसमें आप विरोधाभास देखते हैं? आप फिर ये कांग्रेस का एजेंडा फिर आप लेकर के चल पड़े हो, आप उसी को आगे बढ़ा रहे हो, क्या सेवा कर रहे हो मुझे मालूम नहीं है। आपकी सरकार ने कहा था कि आप 10 करोड़ जॉब्स देंगे 5 साल के बाद, क्या आप रिसर्च करते हैं क्या? आंकड़े आए हैं, मैं चाहूंगा कि रिसर्च कीजिए, कब कहां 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 लिखा हुआ है वो भी जरा एक बार चेक कर लीजिए। चलिए, आप कह रहे थे लेकिन अगर कांग्रेस के जो चर्चा की वही आपके सवाल का आधार है, ठीक है, चलिए नाउ ने टाइम्स नाउ ने थोड़ा रिसर्च टीम बनानी चाहिए। बाय नॉट सेइंग इट अगेन, बाय नॉट लेटिंग पीपल हियर द मैसेज रिपीटेडली, यू आर अलाइंग एन इमेज दैट इज कंट्री टू द इंटरेस्ट ऑफ गुजरात टू कंटिन्यू। इट्स इन योर हैंड्स टू चेंज इट। आई हैव टू रेस्ट फॉर अ वाटर। पानी आप दोस्ती बनी रहे, अपनी दोस्ती बनी रहे। अब बोलिए सही, जनता से ज्यादा आपको अपनी कुर्सी प्यारी है ना? बोलिए सर। मोदी जी, हर बार रोजगार एक बड़ा मुद्दा बनता है, और जब आप आए थे तो आपने वादा भी किया था कि आप रोजगार उपलब्ध कराएंगे, 1 करोड़ लोगों को रोजगार देंगे, कोई न कोई व्यवसाय करेंगे, कमाई करेंगे, कोई एकाध व्यक्ति को रोजगार देंगे, कोई ऑटो रिक्शा चलाएगा, कोई पकौड़े की दुकान करेगा, कोई चाय की दुकान करेगा, कोई अखबार बेचने का काम करेगा, कोई कहीं डिपोजिट दे करके और एजेंसी लेगा। ये सब चीजें रोजी रोटी कमाने की व्यवस्था हुई है कि नहीं हुई है, इसको रोजगार मानेंगे कि नहीं मानेंगे? अगर आपके जीटीवी स्टूडियो के बाहर कोई पकोड़े बेचता है और शाम को 200 रुपया कमा करके घर जाता है, उस व्यक्ति को आप रोजगार मानोगे कि नहीं मानोगे? मिस्टर मोदी, लेट्स स्टार्ट बाय टॉकिंग अबाउट यू। In the 6 years that you've been Chief Minister of Gujarat, the Rajiv Gandhi Foundation has declared Gujarat to be the best administered state. India today on 2 separate occasions has declared that you are the most efficient Chief Minister. And yet despite that, people still call you to your face a mass murderer and they accuse you of being prejudiced against Muslims. Do you have an image problem? I think it's not proper to say that people. There are 2 or 3 persons, those who used to talk in this terminology. And I always say, God bless them. You're saying this is a conspiracy of 2-3 people only? I have not said so. But you're saying it's only 2-3 people? This is what I have information. It's not the people's voice. Can I point out to you that in September 2003, the Supreme Court said they had lost faith in the Gujarat government. In April 2004, the Chief Justice of the Supreme Court in open court said that you were like a modern day Nero who looks the other side when helpless children and innocent women are burnt. The Supreme Court seems to have a problem with you. Karan, I have a small request. Please go to the Supreme Court judgment. And is there anything in writing? I'll be happy to know everything. It wasn't in writing, you're absolutely right. It is an observation. If it is in judgment, then I'll be happy to give you the answer. I'll tell you what the problem is. Even 5 years after the Gujarat killings of 2002, the ghost of Godhra still haunts you. Why have you not done more to allay that ghost? This I gave it to the media persons like Karan Thapar. Let them do and let them enjoy. Can I suggest something to you? I have no problem. Why can't you say that you regret the killings that happened? Why can't you say that what? Maybe the government should have done more to protect the Muslims? What I have to say, I have said at that time. And you can find out my statements. Just say it again. Not necessary. I have to talk about the interview and seven, everything, what you want to talk. But by not saying it again, by not letting people hear the message repeatedly,
यू आर अलाइंग एन इमेज दैट इज कंट्री टू द इंटरेस्ट ऑफ गुजरात टू कंटिन्यू इट्स इन योर हैंड्स टू चेंज इट आई हैव टू रेस्ट पर्पल वाटर पानी आप पीछे दोस्ती बनी रहे अपनी दोस्ती बनी रहे यू केम हियर हैप्पी एंड थैंकफुल टू यू इट्स ओके योर थिंग्स आर आपके आइडियाज हैं आप बोलते रहेंगे करते रहेंगे थ्री फोर क्वेश्चन मोदी साहब कल देखो मैं दोस्ताना संबंध बनाना चाहता हूँ मुझे एक चीज समझाएं सर आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट डूइंग एनीथिंग रॉन्ग आई एम सेइंग व्हाई कांट यू करेक्ट द इमेज आपकी सरकार ने कहा था कि आप 10 करोड़ जॉब्स देंगे 5 साल के बाद क्या आप रिसर्च करते हैं क्या आंकड़े आए हैं मैं चाहूंगा कि रिसर्च कीजिए कब कहां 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 लिखा हुआ है वो भी जरा एक बार चेक कर लीजिए चलिए आप कह रहे थे लेकिन अगर कांग्रेस के जो चर्चा की वही आपके सवाल का आधार है ठीक तो है टाइम्स नाउ ने थोड़ा रिसर्च टीम बनानी चाहिए इसलिए जिसका कोई आधार नहीं है जो कांग्रेस एक झूठ चला रही है उस झूठ को लेकर के कुछ लुटियन मीडिया चले वो तो मैं समझ सकता हूँ लेकिन टाइम्स नाउ ऐसा नहीं कर सकता सर हमारा सवाल है रोजगार को लेकर सरकार कहती है कि जॉब क्रिएशन ऐतिहासिक स्तर छू रहा है अनएम्प्लॉयमेंट लेकिन नंबर वन इशू है क्या इसमें आप विरोधाभास देखते हैं आप फिर ये कांग्रेस का एजेंडा फिर आप लेकर के चल पड़े हो आप उसी को आगे बढ़ा रहे हो क्या सेवा कर रहे हो मुझे मालूम नहीं है लेकिन हकीकत ये भी है कि जॉब क्रिएशन हिंदुस्तान का जो भी सरकार रही उसके लिए बड़ा चैलेंज है आप चाय पीजिए कोई आपसे जानना ये भी चाहता हूँ कोई चाय पियोगे तो बीजेपी वाला नहीं कहेगा मैं जानना चाहता हूँ कि अगर दोबारा आपको सरकार में आने का मौका मिलता है बहुत बढ़िया सवाल पूछा बहुत यहाँ ये सवाल कहते हैं ये सवाल आपका है और मुझे खुशी हुई अच्छे दिन